नाम वसीम हैदर है। मेरे वालिद का नाम गुलाम हैदर है। मैं क्लास मैट्रिक का तालिब इल्म हूँ। मेरे 2 भाई और 2 बहनें हैं। मेरे वालिद की चिकन शॉप है और मैं तालीम के साथ साथ मैं अपने वालिद की मदद करता हूँ। मेरा नाम जाकिर हुसैन है और मैं पिछले 10 सालों से अलकलम मॉडल पब्लिक स्कूल में बहैसियत प्रिंसिपल खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। हमारे स्कूल में माशाल्लाह एक से एक बढ़ के टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं। उनमें से एक जो है वसीम हैदर है, जो मैट्रिक क्लास मैनेजर तालीम है। घरेलू जो हालात है वो इतने अच्छे नहीं है, लेकिन उनके वालिदैन का जज्बा, इस बच्चे का जज्बा हम सब के लिए बहुत ज्यादा हौसला अफजा है। और बाकी जो बच्चे हैं, बाकी स्टूडेंट्स हैं, उनसे मैं ये कहूँगा कि इनकी ज़िंदगी से आप सीखें और इंसान जो मुश्किल से मुश्किल हालात में भी बेहतरीन से बेहतरीन जो है ना आउटपुट दे सकते हैं। KG2 से लेकर अब तक मैट्रिक के लास्ट ईयर है, अब तक मैं मेरी फर्स्ट पोजीशन बरकरार है। अल्हम्दुलिल्लाह आइंदा भी कोशिश होगी कि इस पोजीशन को बरकरार रखूं। मैं निसाबी सरगर्मियों के अलावा मैं निसाब के अलावा भी दूसरी सरगर्मियों में हिस्सा लेता हूँ। मैंने तकारीर में हिस्सा लिए, तकारीरी मुकाबलों में बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन में इंग्लिश स्पीच कंपटीशन में मैंने हिस्सा लिया। ऐसे में रिज्यूमे क्विज कंपटीशन और क्विज कंपटीशन में हिस्सा लिए और इसके अलावा अपने स्कूल में भी मुख्तलिफ कंपेयरिंग और स्पीच कंपटीशन में मैं हिस्सा लेता रहा हूँ। लबना है। मैं यहाँ तकरीबन 6 साल से पढ़ा रही हूँ। इस स्कूल में बहुत ऐसे बच्चे हैं जो कि मेरे आइडियल हैं और इनमें सबसे जो मेरा आइडियल बच्चा है वो वसीम हैदर है। मुझे वसीम हैदर से उम्मीद है कि वो आगे चलकर जो है वो पूरे मुल्क का नाम रोशन करेंगे। वालिद साहब के बाद में घर का सरबराह हूँ और उनके हाथ बताना मेरा फर्ज है। स्कूल के बाद मैं अब्बू के साथ शॉप पे काम करता हूँ। जिसके बाद जब ट्यूशन का टाइम होता है मैं सेंटर ट्यूशन जाता हूँ। उसके बाद मैं दोबारा अब्बू के साथ काम करता हूँ। मेरा नाम गुलाम हैदर है। मैं शॉप में काम कर रहा हूँ मुर्गी का, और मेरा बेटा वसीम हैदर भी मेरे साथ हेल्प कर रहे हैं और स्कूल में पढ़ाई भी कर रहा है। स्कूल के बाद इधर मेरे हेल्प भी करता है। अल्लाह ताला उसको तरक्की दे। मेरे वालिदैन की नसीहत है कि जिस तरह हमने जो गुर्बत गुजारी है, हमने तालीम हासिल नहीं की और हमने जिस गुर्बत से हम आज जिंदगी गुजार रहे हैं, उन्हें उस तरह जिंदगी नहीं गुजारनी। और मुझे वो गुर्बत, उनकी हालत को मद्देनजर रखते हुए काम करना है।